दिन के 4 बजे ऑफिस टाइम अपनी पीक पर शदीद गर्मी की वजह से ये हमारे साजन भाई अपनी सीट छोड़ के अंदर गए हैं, कमरा ठंडा है। और नैयर भाई भी अपना सीट छोड़ के अंदर गए हैं, कमरा ठंडा है, ठंडे कमरे में बैठेंगे। ये अरसलान भाई ये बैठे हैं माशाल्लाह, दिन के टाइम अपना काम कर रहे हैं। आपको बताते हैं, डेली एक्टिविटी बता रहे हैं एमएमजी में क्या होती है। इसके अलावा दिल भाई कोई वीडियो बना रहे हैं और आपके साथ हैं। आए आपको दिखाते हैं नैयर भाई अंदर अपने ऑफिस में क्या काम कर रहे हैं। यहाँ नहीं मौजूद, नैयर भाई को अंदर देखते हैं, यहाँ भी नहीं मौजूद नहीं है माशाल्लाह। ये काम हो रहा है ऑफिस में अंदर, ये देखें बहुत हार्ड वर्क है। ईमानदार हमारे हाफिज़ नैयर साहब, उनके साथ हमारे साजन भाई। ये एमएमजी की तरक्की का राज। भाई सुबह हो गई है, सुबह हो गई है, सुबह हो गई है। ये देखिए अभी, ये देखिए भाई माउस पकड़े हैं अभी सारे में जिस में माशाल्लाह। मेरी भी तबीयत कैसी है, तबीयत कैसी है? ठीक है, हम आपको कैमरे की तरफ आते ला दे। आपको आती है वीडियो नस्लान